basically an engineer, but he has got a lot of passion for acting. He has worked for a lot of multinational companies, but from the last 5 years, he's into acting. And he's very, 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 very passionate about it. And he wants to give his entire life for acting. And his wife Ritu is also in this acting from the last about maybe more than 10 years. But she's also got a lot of passion for acting. And she has come in a lot of serials, lot of movies also. And they're both very compatible for each other because both of them are actors and they are living for this only. And I wish them all the very best, good success. And I think they will do very well in their this thing in life. Although they have got, my son is in a different profession, but since he has chosen this profession, he'll do extremely well. So, Raj, celebration is basically, this is a simple get together. Get together. Yeah. Just we are. Let me speak. It is marriage happened last year, but now we are doing this. We are just announcing get together. It's like an announcement of their nuptial cord, and so that's about all. It's all drinks and friends and all. So people know about it and they are... And come and bless them. Yeah. All of you should bless them for success in life also and in acting, more in acting also. Passion for their because career. They are truly passionate it is about their acting. Career, yeah. I mean, anybody who will tell him to go for the job, he will stop talking to him. Thank you. There is no happy place. My daughter Ritu and Ankur. दोनों बहुत ही अच्छे हैं, अच्छे एक्टर हैं, भगवान उन्हें सारी खुशियां दे और हमेशा खुश रहें, तरक्की करें, गॉड ब्लेस यू, उन दोनों के लिए ब्लेसिंग है मेरी और बस मेरी हमारी भी ब्लेसिंग्स हैं, इफ वी विश हिम ऑल द बेस्ट, ऑल विशेस बस और हमारी दुनिया है हमारा जहान है दोनों वेल रितु इज गेटिंग मैरिड टू वन ऑफ माय क्लोजेस्ट फ्रेंड्स अंकुर इज लाइक अ सन टू मी एंड रितु एंड अंकुर हैव जस्ट रिसेंटली डन अ स्मॉल टेलीफिल्म विद मी व्हिच आई थिंक इज गोइंग टू गो ऑन यूट्यूब वेरी सून एंड आई एम सो हैप्पी बिकॉज रितु इज अ लवली पर्सन अंकुर इज ऑफकोर्स अ वंडरफुल पर्सन एंड आई एम वेरी वेरी हैप्पी आई मीन Finally, they're doing it here in Mumbai, and I've just shot with them a couple of weeks ago, and I'm, matlab, naye couple ko aur main kya kahunga? All the best and all the happiness, or welcome to marriage. Or marriage is not as easy as it is, but it's fun. How's the bonding with them, both of them? अरे बहुत प्यारे लोग हैं मतलब मैंने रितु को मैं बस 6-7 महीने से ही जानता हूँ लेकिन अंकुर को तो मैं काफी टाइम से जानता हूँ और they make a lovely couple. They make a wonderful couple, and I wish them all the best. And I think they're made for each other. So marriages are made in heaven, I think. What's the role? Okay. What do you want to say? Today, the reception is. How excited are you? We are very excited and very happy for them both. Lovely to see their picture. And of course, our PL Villa reunion also happened. So happy to see everyone. And ऑफ कोर्स हम उन्हें बहुत बहुत बेस्ट विशेस देते हैं ओके दोनों रिलेशनशिप में थे क्या कहेंगे उस बारे में कैसा बॉन्डिंग था आप लोगों का और उन लोगों का अगर कुछ फन मोमेंट शेयर करना चाहें उन लोगों के साथ हाँ मतलब मेरी बीवी की शादी है तो मैं बीवी खुश तो आना ही पड़ता है ना बीवी की शादी में आई थिंक पहला होगा जो बीवी की शादी में इतना खुश हो रहा है बहुत दिनों से एक्साइटमेंट थी और ग्रुप्स पे बहुत हल्ला हो रहा था हमारी बी आर वेला के ग्रुप पे और हम लोग बहुत खुश हैं कपल के लिए और आज खूब सारी ब्लेसिंग्स और खूब सारे विशेज जो है उनके लिए लेकर आए साथ में और इन्जॉय करने आए आज के दिन के लिए क्या तैयारियां की थी आप लोगों ने अगर कुछ बताया ग्रुप के बारे में और तैयारियाँ के बारे में आई थिंक जितना कि मेरी रितु से बात हुई थी आज बहुत धमाल होने वाला है अंदर मतलब वो कह रही थी कि ये तो बिल्कुल दिल्ली वाली शादी होने वाली है तो आई थिंक लुकिंग फॉरवर्ड आई थिंक खूब नाच गाना होगा खूब मौज मस्ती होगी और हम पियाल वेला के पुराने दिन भी याद करेंगे हम तो बिल्कुल वैसे ही इन्जॉय करने वाले हैं जैसे हम पहले करते थे एब्सोल्युटली नो फॉर्मेलिटीज हम लोग भी दो दिन बाद नहा के आए हैं
कपड़े अच्छे पहन लिए प्रेस करके क्या बेस्ट विशेस होगी दोनों के लिए क्या बेस्ट विशेस होगी दोनों के अंकुर को बेस्ट ऑफ लक मुश्किल काम है मेरा कमबैक तो होने वाला है जल्दी. मैं ज़्यादा कुछ बजा नहीं सकती बट आप जल्दी मुझे एक शो पर देखेंगे. अभी फ़िलहाल तो न्यू ईयर एंजॉय करेंगे. नया साल आने वाला है और उसके बाद ऑडिशंस और अच्छे शोज़ के लिए जो है लुक फिगर आउट क्या करना है. मैं भी बोलूँ कोई देख रहा हो तो दे दो काम भाई. नहीं आएगा शो आएगा तो बताएंगे. थैंक यू सो मच. थैंक यू. एक बाइट कर लो. बहुत एक्साइटेड हैं और बहुत सारी विशेस देंगे कपल को. मे दे हैव अ ग्रेट ग्रेट फ्यूचर टुगेदर. ड्रेस और फैशन को लेकर बेटर एडवाइजेस क्योंकि शी इज अ फैशन ओवा. इफ यू स्टिल यस ओके I would say कि जो भी आप पहने उस पर कम्फर्टेबल रहें एंड अगर आप अनकम्फर्टेबल होते हैं तो वो दिखता है. और कुछ भी एक स्टेटमेंट पीस कैरी करें अपने साथ चाहे वो अच्छे ज्वेलरी हो या अच्छा लहंगा हो या अच्छा ब्लाउज पीस हो या एक अच्छी हेयर एक्सेसरी हो. तो आई थिंक कीप इट सिंपल एंड कीप इट कम्फर्टेबल. गुड लक ऑल द विशेज. कोई विश नहीं एंजॉय करने आए हैं और ऑल द वेरी बेस्ट टू द कपल. वेल ट्रेंड तो यही है नागिन डायन और जो कुछ आप इमेजिन कर सकते हैं. आई गेस या सुपरनैचुरल एंड आई थिंक पीपल लाइक टू वॉच ग्राफिक्स. सो या because Ritu she's getting married और उसका reception है. so excitement भी है और अभी तो कितना जल्दी हम लोग अंदर जाए उसको जाके congrats करें. ऋतु ने बहुत बहुत दिन पहले ही हम लोगों से कह दिया था कि जो जहाँ शूट कर रहा है वो adjustment लेकर के आज के दिन यहाँ पर definitely आएगा. तो एक महीना आई थिंक अराउंड वन मंथ बैक शी हैड सेड यू नो कि यू हैव टू कीप द डेट रिजर्व एंड मैंने तो एडजस्टमेंट ले लिया अपने शो से और मैं पहुंच गई यहाँ पर. मैंने एक महीने पहले तो नोटिस मिल गया था तो आप देख सकते हैं नाइस क्लोथ्स नाइस ज्वेलरी मैचिंग पर्स एवरीथिंग. ओके इसके अलावा क्या ब्लेसिंग देना चाहेंगे लास्ट में. ब्लेसिंग्स तो यार वो हमेशा खुश रहे बिकॉज उनके जो हस्बैंड हैं उनको मैंने राखी बांधी है. तो नाउ तो एक फैमिली रिलेशन हो गया है जिस माई गुड फ्रेंड और अब तो मेरी नरम भी हो गई है वो. तो ऑब्वियसली आई एम हैप्पी. आई हैव शॉट विथ ऋतु एंड इवन विथ अंकुर ईयर्स बैक. सो लॉट्स ऑफ लव एंड लॉट्स ऑफ ब्लेसिंग्स टू बोथ द चिल्ड्रन. इनको बेस्ट विशेस देने आए हैं बिकॉज ऋतु अंकुर दे मेक अ वंडरफुल पेयर. And I wish them a happy, healthy, and a life full of joy and happiness. कैसी bonding रही है उन लोगों के साथ. कोई अगर fun moment share करना चाहे आज के special moment. मैंने ऋतु के साथ काम किया है PL बिला में. So बहुत ही अच्छी लड़की है. And she is very soft spoken, very nice, very humble, and बहुत इज्जत देने वाली लड़की है. तो I really, I'm very fond of her. And I wish both of them बहुत सारी खुशियाँ हैप्पीनेस एंड लॉट ऑफ लव. थैंक यू सो मच. बेस्ट विशेस बहुत बहुत शुभकामनाएं एंड शी इज़ डन सो वंडरफुल वर्क. शी इज़ डूइंग सो वंडरफुल वर्क ऑलरेडी विद अस ऑल्सो. शी इज़ डन लॉट ऑफ गुड वर्क और बहुत ही सुंदर कपल है. बहुत
बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं हैं। सबसे अच्छी बात ये है कि एक टीम से हैं दोनों और एक दूसरे को जान सकते हैं, बेहतर तरीके से और उनकी जान से भी नहीं सकते। ऑनेस्टली बताऊँ कि हम लोगों ने कोर्ट मैरिज की थी, तो वो जो वो ब्राइड वाली फीलिंग थी, शादी वाली फीलिंग, वो तो आज ही आ रही है और मैं रेडी भी ब्राइड की तरह ही हुई हूँ, तो फीलिंग सो सो गुड एंड इमोशनल भी एंड आप लोगों की ब्लेसिंग चाहिए हम, इसके बिना तो हमारी लाइफ का आगे का जो नहीं हमारा किसी वजह से वीक नहीं होगा, वी आर वेरी स्ट्रॉन्ग एंड आर बॉन्ड इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग, बस आप लोगों की ब्लेसिंग चाहिए, थैंक यू सो मच। थैंक्स फॉर या मैं ये कह सकती हूँ कि हाँ बड़े सेलिब्रेशन हुए हैं लाइफ में, अचीवमेंट्स हुए हैं, लेकिन ये जो फीलिंग है वो अलग ही है, आई कांट इवन एक्सप्लेन। मतलब आपके सारे फ्रेंड्स और फ्रॉम ऑल ओवर वर्ल्ड आते हैं फॉर दिस स्पेशल ओकेजन, सो मच लव केयर, और अभी जो आए नरेश जी भी आए, दिलीप जी भी आए एंड राज सर आए, एंड वी आर सो ब्लेस्ड कि सब लोग आए हैं हमें विश करने के लिए। रामशंकर जी आए हैं, मेरे लिए बहुत बड़ी ब्लेसिंग है, उनका डेब्यू एल्बम मैंने किया, मतलब मेरा डेब्यू एल्बम उनका, तो मेरा डेब्यू था, तो काफ़ी खुशी हो रही है उन सबके आने से। माई मॉम इज एक्चुअली इन टू राइटिंग, शी हैज रिटन टू फिल्म्स फॉर हंगामा और उनका इवेंट मैनेजमेंट शुरू से नाम है, शी इज ऑलवेज वरीड कि ये ठीक है ये नहीं है वो है कि नहीं, तो इन ऑल हमारे लिए वो भी एक बूस्ट रहा है कि मॉम नहीं, शी केम अ बिट अर्ली, नॉट अ बिट अर्ली, क्वाइट अर्ली, यही देखने के लिए कि सारी अरेंजमेंट्स ठीक है कि नहीं। हमारे दोनों के पेरेंट्स पहले पहुँच गए, हम 2-2.5 घंटे लेट पहुँचे, लेकिन हाँ वो पहले पहुँच गए। तैयारियाँ तो ऑनेस्टली जो कोर्ट मैरिज की थी, इट्स अ वेरी सिंपल वे टू गेट मैरिज, तो तैयारी तो सारी इस फंक्शन की हो रही थी 14 दिसंबर की, जो हमें अपने फ्रेंड्स को अपने लव वंस को एक बड़ा सेलिब्रेशन सोचा था करेंगे और लास्ट पार्टी करेंगे, तो अभी पार्टी इज गोइंग ऑन, पार्टी अभी बाकी है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। कभी सोचा नहीं था कुछ, मैं कुछ कितनी कभी नहीं सोचा था, इतने अच्छे दोस्त थे, हाँ दोस्त बहुत अच्छे थे शुरू से, कभी ऐसा नहीं लगा था कि वी ट्राई द नॉट, बट मैंने वो कहते ना जो होना है वो होना है, अच्छा ही हुआ है। वेरी ऑनेस्ट मैं बहुत जल्दी भाग भाग के आई हूँ, आई वॉज शूटिंग फॉर समथिंग और मेरा मन तो था कि मैं पहले से आऊँ, बट आई एम रनिंग एट द लास्ट मोमेंट, बट ऑनेस्टली आई एम वेरी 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 हैप्पी फॉर देम एंड आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू मीट देम, अभी तक तो मैं मिली भी नहीं हुई सर, मीट देम एज सून एज पॉसिबल। अच्छा कैसी बॉन्डिंग रही है ऋतु के साथ और कोई अगर फन मोमेंट शेयर करना चाहें? सो ऋतु के साथ इट हैज़ ऑलवेज बीन अ वेरी हिट इन वेस्ट, हम लोग जब पी आर बिला में साथ में थे तो हमेशा ऐसा होता था कि उसका ट्रैक ख़त्म होने आया और मेरा शुरू हुआ है और मेरा ख़त्म होने आया और उसका शुरू हुआ है, सो इट्स ऑलवेज बीन अ हिट एंड मिस, बट वी हैव हैड अ फ्यू सीन्स टुगेदर जिसमें मैं अंकित ऋतु सब लोग साथ में हैं एंड वी हैव हैड अ ब्लास्ट, शी इज एन अमेजिंग पर्सन एंड अ वेरी गुड एक्टर। थैंक यू एंड विश देम अ वेरी हैप्पी मैरिड लाइफ, लेट्स होप दे गोल्डन ईयर मनाएं। बेसिकली मेरी मेमोरीज निशी के साथ हैं, अंकुर्स मदर एंड आई आर वेरी गुड फ्रेंड्स, तो एक्चुअली ऑल माय मेमोरीज आर मोर विथ निशी एंड आई जस्ट नो अंकुर जस्ट हाउ आई वुड नो अ फ्रेंड्स सन, सो दैट्स ऑल एंड आई जस्ट वुड विश देम अ वेरी हैप्पी लाइफ।
नमस्कार, मैं हूँ गायक संगीतकार राम शंकर और आज मैं यहाँ पर आया हूँ मेरे बहुत ही लाडले बहुत ही प्यारे अंकुर मल्होत्रा और ऋतु चौहान की शादी के रिसेप्शन में आया हूँ मैं, उन्हें मुबारकबाद देने, उन्हें शुभकामनाएं देने। ईश्वर से यही प्रार्थना है कि ये नव दंपत्ति नए साल में खूब काम करे, खूब आगे बढ़े, खूब तरक्की करे। मैं दुआओं के रूप में सिर्फ अपने गाने के दो बोल सुनाना चाहूँगा। यारों सब दुआ करो, मिल के फरियाद करो, दिल जो चला गया है उसे आबाद करो। यारो तुम मेरा साथ दो जरा। तो इनको बहुत बहुत मुबारकबाद अंकुर एंड ऋतु, थैंक यू, ढेर सारी शुभकामनाएं। हम लोगों ने साथ में काम किया था ऋतु और मैंने, राजश्री का सीरियल था पीएल बेला, और बहुत ही अच्छी लड़की है ऋतु, एंड इवन अंकुर इज अ वेरी गुड बॉय, एंड वेरी हैप्पी फॉर देम एंड गॉड ब्लेस देम एंड विश देम अ ग्रेट लाइफ, ग्रेट मैरिड लाइफ अहेड। और भगवान से यही प्रार्थना है कि वो खुश रहें और काम भी करते रहें। ऋतु, अगर तुम ये वीडियो देख रही हो तो अपना काम नहीं छोड़ना, काम करते रहना, क्योंकि काम करने से ही इंसान के अंदर एक ख्वाहिशें, तमन्नाएं, एक जीने की आरजू बढ़ती है। और बहुत अच्छा लड़का है अंकुर, एंड मे गॉड ब्लेस बोथ ऑफ देम, थैंक यू। रिंकू मल्होत्रा और ऋतु चौहान जी को, हो चांदनी जब तक रात देता है हर कोई साथ, तुम अगर अंधेरों में ना छोड़ना मेरा हाथ। जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा वो हम नवा। आँखों में खुशी, लबों पे हंसी, गम का कहीं नाम न हो, आपके जीवन में इतनी खुशियाँ हो कि उन खुशियों की कभी शाम न हो। भाभी जी घर पे है कि कमिश्नर ऑफ रेशमपाल सिंह की तरफ से दोनों दुल्हा दुल्हन को यानी कि अंकुर और ऋतु को मेरी तरफ से बहुत बहुत शादी की शुभकामनाएं। दूधो नाओ, फूतो फलो। थैंक यू सर।